welcome to my YouTube channel. So I hope you are doing so well. You have done 4 chapters and you have knowledge of arithmetic as well as algebra. Let me recall once again the basics of mathematics, right? So let us begin this chapter, an introduction of Euclid geometry. Before this chapter, I just want to say that we have 3 types of topics in up to 10th. We are going to study 3 types of topics up to 10th. The topics are arithmetic, second is algebra, and the third one is geometry, right? So today's our topic is related to the concept geometry. It is very obvious with the name of the chapter. Let us begin with the introduction of Euclid geometry, right? So first of all, I just want to tell you what is the meaning of arithmetic. In the arithmetic, we study the numbers, right? So we have real numbers, we have natural numbers, we have integers. Integers can be denoted with z as well as I. We have irrational numbers, the numbers which are in the form of root, root 2, root 3. And what is algebra? In the algebra, we study about the unknown variables. Like recently we have done a chapter of linear equation. In the linear equation, you studied about an unknown variable. Obviously, it is like 2x plus y equals to 7. X is unknown, y is unknown. So in the algebra, we study about the unknown variables, right? Come to the geometry. In the geometry, we study about the figures. But before the geometry, I must want to conclude that you have 2 types of figures. First figure is related to the plane geometry and the second figures are related with the non-plane geometry. We have 2 types of geometry. First one is plane geometry and the second one is non-plane geometry, like non-plane figures. So here, first of all, let us discuss about the plane figures and non-plane figures, right? Then I will come to the great mathematician Euclid, right? So let us differentiate plane figures and non-plane figures. So students, as you are seeing on a screen, I have mentioned here plane figures. The plane figures are rectangle, triangle, trapezium, square, parallelogram. So we have so many plane figures. In short, main ye kahungi wo figures jo aap 2D mein express karte ho. Recently aapne coordinate geometry padhi hai. Coordinate geometry mein aapne x axis y axis ko study kiya, right? X axis y axis par jitni bhi aap figures banaoge wo sari figures kya hongi? Plane figures, right? जो कि आप एक फ्लैट सरफेस पे बना सकते हो, जैसे कि आपकी क्लास का ब्लैक बोर्ड, जैसे कि आपकी कंप्यूटर स्क्रीन, जैसे आपकी मोबाइल स्क्रीन, ये सारी फिगर्स जो हैं किसकी एग्जांपल है? प्लेन फिगर्स की, जो सिर्फ फ्लैट सरफेस पे ही बनती हैं, राइट? और जिसको मैं कहूंगी 2D फिगर्स. 2D फिगर्स मींस 2 डाइमेंशनल फिगर्स. आप उसको एक ही एंगल से देख सकते हो. अगर आप अपना एंगल चेंज करोगे तब भी आपको एक फ्लैट सरफेस ही दिखाई देगा. फॉर एग्जांपल, क्लासरूम का ब्लैक बोर्ड आपको बैक साइड से दिखाई नहीं देता, ना. यू कैन ओनली सी द ओनली फ्रंट साइड ऑफ योर ब्लैक बोर्ड, फ्रंट साइड ऑफ योर कंप्यूटर स्क्रीन. उसके बैक साइड में अगर आप जाओगे तो आपको एंगल चेंज करना पड़ेगा अगर वो एक LED है, ठीक है? फिर तो आपको दिखाई देगी. अगर LED है तो विड्थ होगी, तो मैं उसको प्लेन फिगर नहीं कहूंगी. प्लेन फिगर्स वही फिगर्स हैं जो फ्लैट सरफेस पे होती हैं. तो ये सारी जितनी भी आपको स्क्रीन पे मैंने अभी शो की हैं, ये सारी प्लेन फिगर्स की एग्जांपल्स हैं, राइट? नाउ द नेक्स्ट इज नॉन प्लेन फिगर्स. तो बेटा,
non-plane figures are those figures, we can say 3D figures, 4D figures, 5D figures, जो हमें हर angle से दिखाई देती हैं. Its best example is your room, your classroom, your box, your geometry box, your tiffin box, जो आपको स्क्रीन पर सारे दिखाई दे रहे हैं. ठीक है, तो इन जनरल मैथमेटिकली जो हमने नॉन प्लेन फिगर्स की स्टडी करनी है वो हमारी फिगर्स हैं. वी हैव सिलेंडर, वी हैव कोन, वी हैव सफियर, सफियर और यू कैन से बॉल, यू आर प्लेइंग बॉल, राइट. कोन, सिलेंडर, सफियर एंड इम्पॉर्टेंटली फ्रस्टम कोन, राइट. सो ये सारी फिगर्स हमने स्टडी करनी है नाइन्थ एज वेल एज टेंथ में. तो ये जो फिगर्स हैं ये नॉन प्लेन फिगर्स हैं, ये फ्लैट सरफेस पे नहीं बनती. इनको बनाने के लिए हमें तीन डायमेंशंस की ज़रूरत होती है, दैट इज एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस, राइट. तो अभी आपको जेड एक्सिस क्लियर नहीं होगा बिकॉज इट इज़ नॉट इन योर सिलेबस, बट यू कैन से 3D फिगर विच कैन यू होल्ड इन योर हैंड, यू विच यू कैन सी ऑल अराउंड बाई चेंजिंग योर एंगल. लाइक अगर आप रूम में खड़े हो, आप चारों तरफ देखोगे आपको दिखाई देगा, बॉक्स को देखोगे चारों तरफ से आपको दिखाई देगा, अपना एंगल चेंज करोगे, अपनी साइड चेंज करोगे, सब कुछ आपको दिखाई देगा एज यू आर सीइंग अ बॉक्स ऑन योर स्क्रीन, राइट. सिमिलरली कोन, यू कैन टेक अ सॉफ्टी कोन, यू कैन टेक अनदर कोन. तो नॉन प्लेन फिगर्स की भी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं. तो ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए कम टू द चैप्टर एंड इंट्रोडक्शन टू यूक्लिड ज्योमेट्री. सो हु वॉज यूक्लिड? यूक्लिड वॉज अ ग्रेट मैथमेटिशियन जिन्होंने ज्योमेट्री पर बहुत ज़्यादा काम किया, हमें बहुत ज़्यादा इन यूजफुल रिजल्ट दिए. ज्योमेट्रिकली मीन्स कि प्लेन फिगर्स, प्लेन फिगर्स पर इनका बहुत ज़्यादा काम था. इन्होंने हमें बहुत थियोरम्स दी, बहुत रिजल्ट दिए. ही वॉज ए ग्रेट मैथमेटिशियन कि जितने भी रिजल्ट हैं ज्योमेट्री के वो यूक्लिड ने ही दिए हैं. ठीक है, तो यूक्लिड ने क्या किया कि यूक्लिड ने बेसिकली स्टडी की है प्लेन फिगर्स की, राइट. तो इनको हम फादर ऑफ ज्योमेट्री भी बोलते हैं. यूक्लिड इज आल्सो कॉल्ड फादर ऑफ ज्योमेट्री. हु इज़ द फादर ऑफ ज्योमेट्री? इट इज़ यूक्लिड, राइट, फादर ऑफ ज्योमेट्री. तो यूक्लिड ने क्या किया कि उन्होंने प्लेन फिगर्स की स्टडी की. प्लेन फिगर्स मतलब द फिगर्स विच वी कैन ड्रॉ ऑन ए फ्लैट सरफेस, राइट. तो फ्लैट सरफेस पे हम फिगर्स को किस तरह से बनाते हैं? फ्लैट सरफेस पर हमारे पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लाइक हमारे पास पॉइंट होता है, हमारे पास लाइन होती है, हमारे पास लाइन सेगमेंट होता है, हमारे पास एक फ्लैट सरफेस होता है, ट्रायंगल है, पैरेललोग्राम है, ट्रेपीजियम है, और यू कैन से रेक्टेंगल है, यू कैन से स्क्वायर है. तो ये सारी प्लेन फिगर्स हैं. और यू कैन से रे, रे मतलब जहाँ से आप एंगल बनाते हो. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस करनी है यूक्लिड ज्योमेट्री में वन बाय वन, राइट. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट माई टॉपिक विद द वेरी इम्पॉर्टेंट पॉइंट, दैट इज पॉइंट, राइट. सो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द पॉइंट. प्लीज स्टूडेंट्स राइट डाउन द पॉइंट. स्टूडेंट्स जो भी हमने आगे करना है वी विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. सो इफ़ यू लाइक माय वीडियो प्लीज़ लाइक इट एंड सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू.